कुछ तो पढ़ी लिखी होगी ये गर्मी, वरना इतनी डिग्री लेकर कौन घूमता है। लोग भरोसे की बात करते हैं। हम भारतीय हैं, ताला लगाने के बाद भी खींच कर देखते हैं कि ठीक से लगा या नहीं। आंखें आज भी उस हरामखोर को ढूंढ रही हैं जिसने बचपन में यह अफवाह फैलाई थी कि मोर का पंख किताब में रखने से विद्या आती है। चूतिया बनाया तुमको। विदेश में तेज महिलाओं के लिए कहते हैं कि शी इज वेरी टैलेंटेड। हमारे यहाँ कहते हैं कि फलाने की बहू सबको बेच खाए ऐसी है। तवे को कितना भी मान जो, स्टील का